सदगुरु की साजी नवाजी। गुरु प्यारी सात संगत जी, बड़े ही प्रेम और सत्कार से बोलिए धन निरंकार जी। प्यारी सात संगत जी, आज का टॉपिक है विनम्रता से विकास। जहां विनम्रता होती है वहीं पर विकास, विश्वास होता है। विनम्रता से संपन्नता, समृद्धि आती है। आज दुनिया में जापान सबसे आगे है विकास के दृष्टिकोण से, क्योंकि विश्व में सबसे ज्यादा विनम्र लोग जापानी होते हैं। विनम्रता मनुष्य को महान बनाती है। विनम्रता सबसे महान गुण होता है मनुष्य का। विनम्रता मनुष्य की शोभा है, सुंदरता है। जिस पेड़ पर फल लगते हैं उसकी शाखाएं झुकी झुकी रहती हैं। जिस व्यक्ति में सद्गुण है वो सदैव विनम्र रहता है। कहे अवतार, नम्रता से ही बंदा रब को पाता है। प्रभु का प्रैक्टिकल व्यवहारिक रूप है विनम्रता। विनम्रता कर्म जीवन में आ जाए, इसका मतलब प्रभु को हमने जीवन में कर्मों में अपनाया है, ढाला है। ज्ञान कर्म में ढल जाए तो जीवन का श्रृंगार बने। दासों का दास बन जाना विनम्रता है। सदगुरु दुनिया के मालिक होते हुए भी स्वयं को दास कहते हैं। विनम्रता यानी मैं कुछ भी नहीं हूं, सब कुछ प्रभु निरंकार है। मेरा मुझ में कुछ नहीं, जो कुछ है सो तेरा। तेरा तुझको सौंप दिया तो क्या लागे है मेरा। गुरमत के मुताबिक कर्म करने से जीवन बनता है। गुरमत है निरंकार। गुरु वचन है ज्ञान गुरु का, निरंकार है इसका नाम। निरंकार को कर्म जीवन में अपना लेना। ज्ञान कर्म में ढल जाए तो जीवन का श्रृंगार बने। वचन गुरु का जो हम माने गुरु की रत हो जाएगी। स्वतः हरि का सुमिरन होगा, दुर्मति पास न आएगी। यानी ये जो ज्ञान दिया गया है, ब्रह्म ज्ञान, इसे जीवन में अपनाने से विनम्रता आती है। ब्रह्म ज्ञान को जीवन में उतारने से सद्गुण आते हैं। बाबा हरदेव सिंह महाराज जी ने समझाया, सद्गुणों का हो विकास, यही हमारा है प्रयास। इस ज्ञान को जीना पड़ेगा। कोरा ज्ञान काम नहीं करता। जब तक हम ज्ञान को अपने व्यवहारिक जीवन में इस्तेमाल नहीं करते। बाबा जी हमेशा एक बात बोलते थे, ये ज्ञान कोई अलमारी में रखने वाली वस्तु नहीं है। ज्ञान को रोजमर्रा की लाइफ में जीना पड़ता है। ज्ञान लेकर, ज्ञान का है जिसने ना उपयोग किया उसको लाभ मिला ना कोई, ना उसने आनंद लिया। सिर्फ ज्ञान लेने से कोई बात न बनने वाली है। बिना कर्म के कभी जिंदगी नहीं संवरने वाली है। ध्यान बिना ये ज्ञान कभी ना उतरेगा इस जीवन में। हर पल, हर क्षण सुमिरन वाली जोत जगानी है मन में। गुरु ज्ञान से निरंकार को जाना है, पहचाना है। इससे इकमिक हो जाना ही असल में इसको पाना है। ऊपर ऊपर तैरने वाला हासिल क्या कर पाएगा। गहराई में जाने वाला मोती चुनकर लाएगा। मुक्ति का हकदार वही है, ज्ञान को जो जन जीता है। कहे हरदेव
विष को तज कर नाम का अमृत पीता है। विनम्रता को अपनाएं हम। विनम्रता ही हमारे जीवन को महान बनाती है। इसीलिए सदगुरु हमें ब्रह्म ज्ञान देते हैं। ब्रह्म ज्ञान देकर हमें विनम्र बनाते हैं, हमारे अहंकार को मिटाते हैं। मान मुनि मुनिवर गले, मान सबे को खाए, मारा गया जिसने कहा मैं बड़ा। नीचे नीचे सब तेरे, संत चरण लवलीन, जाति के अभिमान ते बूढ़े सकल कुलीन। यानी दास भावना, दासों का दास। दास का आवन कठिन है, मैं दासों का दास। अब तो ऐसा हो चलूं पांव तले की घास। एक घास की अवस्था में आना पड़ेगा। जब तेज हवाएं चलती हैं, आंधियां आती हैं, तूफान आते हैं, तो जो पेड़ पौधे होते हैं बड़े बड़े, वो जड़ से उखड़ जाते हैं। लेकिन घास वैसी रहती है क्योंकि छोटी है। तो छोटा है वो हमेशा रहता है, जो बच्चा बनकर रहता है वो बचा रहता है। तो विनम्रता हमारी लाइफ में बहुत जरूरी है। विनम्रता अपनाएं हम। ज्ञान कर्म में ढल जाए तो जीवन का श्रृंगार बने, क्योंकि कोरा ज्ञान काम नहीं करता। विनम्रता हमारे अंतर मन में होनी चाहिए। हम केवल विनम्र होने का बाहरी दिखावा, ढोंग, नाटक, एक्टिंग ना करें। सबको मालूम पड़ जाता है कि हम चापलूसी कर रहे हैं। हमारे अंदर से विनम्रता होनी चाहिए, दिल से विनम्रता। और जिनकी लाइफ में विनम्रता होती है उनके जीवन में परोपकार होता है, दया की भावना होती है, वो सबका भला चाहते हैं। परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अदमाई। दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान। तुलसी दया न छोड़िए, जब तक घट में प्राण। बाबा हरदेव सिंह महाराज जी ने समझाया, दया किसी पर तू भी कर ले, दया तुझे जो चाहिए। दान क्षमा का तू भी दे दे, क्षमा तुझे जो चाहिए। भला तू अपना चाहता है तो भला किसी का कर बंदे। दुखी न होना चाहता है तो दुख देने से डर बंदे। प्यार सभी का मिल जाएगा, सभी से तू भी प्यार कर, तेरा भी सत्कार होगा, तू भी तो सत्कार कर। अपने लिए तू चाहता है जो, सो औरों को देता जा। कहे हरदेव, सभी को सुख दे, तू भी सुख को लेता जा। अगर हम सत्कार चाहते हैं, प्यार चाहते हैं, तो हमें विनम्र होना पड़ेगा। विनम्रता के भाव से मन को ओतप्रोत करना पड़ेगा, सभी का सत्कार करना पड़ेगा, सभी से प्यार करना पड़ेगा। जो देंगे वही मिलता है। पास है होता जो जो जिसके, सो सो आगे देता है। सुख देकर सुख लेता है और दुख देकर दुख लेता है। कहां से अमृत दे पाएगा भरा जहर, जिसके मन में सदा जहर ही घोलेगा वो दूसरों के जीवन में। नफरत से जो भरा हुआ है नफरत ही फैलाएगा। सच्चे दिल से कभी किसी को प्यार नहीं दे पाएगा। प्यार भरा दिल संतों का है, संतों ने बस प्यार दिया। कहे हरदेव, सदा संतों ने जन जन पर उपकार किया। संत बड़े परमार्थी, शीतल जिनके अंग, औरन को शीतल करे, देकर अपना रंग। तरुवर सरुवर
संत जन चौथा बरसे में है, परमार्थ कारण चारों धारे दे। मैं तो हरि का हो गया अब, हरि का जन भी मेरा है। देख रहा हूं कि हर जन में हरि का ही बसेरा है। ऊंच न मानू, नीच न मानू, जात पात भी मानू ना। मैं सबका हूं, सब है मेरे, गैर किसी को जानू ना। रंग न देखूं, रूप न देखूं, और वेश भी देखूं ना। प्यार सभी से करता जाऊं, देश विदेश भी देखूं ना। तन से उठकर आत्म भाव से अब तो सदा विचरना है। आनंद वाला जो रास्ता है, उस पर ही पग धरना है। कई हरदेव, हर एक जन को हरि के संग मिलाना है। हरि का ही गुणगान हो जिसमें ऐसा जहां बसाना है। भाव हो अपनत्व का, मिलवर्तन और एकत्व का। सदगुरु बाबा हरदेव सिंह महाराज जी ने हमें अपनापन सिखाया, अपनापन दिया। हमारे अवगुणों को नहीं देखा, हमें गले से लगाया, अपने चरणों में बिठा दिया, अपनी भक्ति दी, परमपिता परमात्मा के साथ जोड़ दिया, हमें अच्छा इंसान बना दिया। ईश्वर के साथ जोड़कर सदगुरु अच्छा इंसान बनाते हैं। ईश्वर से जुड़कर ही इंसान बनते हम। परमपिता परमात्मा से नाता जो जुड़ जाता है, एक घराने जैसा सारा जहां नजर ही आता है। एक नूर को सबके अंदर देखने सब लग जाते हैं। भाईचारे से रहने का मन में भाव बनाते हैं। नहीं विषमता रहती मन में, निवास होता समता का। सुंदर एक नजारा बनता, अनेकता में एकता का। धोती वाले, टोपी वाले, बंदे गोरे काले सब प्यार से मिलके बैठा करते, पूरब पश्चिम वाले सब। गुरु ज्ञान से टूट जाती मजहब की दीवार है। कई हरदेव, रंग वेश पर होती नहीं तकरार है। दो पंखों के बल पर पंछी नभ में उड़ता जाता है। एक पंख कट जाए तो फिर वो नहीं उड़ पाता है। ज्ञान कर्म के संगम से ही जीवन की ऊंचाई है। एक पक्ष कमजोर अगर है, बात न बनती भाई है। ज्ञान कर्म के संगम से ही भक्ति को श्रृंगार मिले। ज्ञान कर्म के संगम से ही मुक्ति का उपहार मिले। ज्ञान कर्म के संगम से ही हो सकता कल्याण है। कई हरदेव, सभी संतों का रहा यही फरमान है। पंछी जैसी प्रीत जगत की, मछली सा भक्तों का प्यार। भक्त सदा ही अपने सतगुरु से जोड़े रखता मन की तार। जब तक होता पानी है, तालाब में पंछी आते हैं। पानी अगर नहीं है तो फिर उड़ वहां से जाते हैं। मछली का तालाब में ही रहता सदा ठिकाना है। पानी है तो जीवन है, बिन पानी के मर जाना है। गुरसिखों के लिए हमेशा सतगुरु का प्यार है। गुरसिख को हरदेव संभाला, सतगुरु ने हर बार है। गुरु की शिक्षा से तो मन के भाव बदलने लगते हैं। झूठ में जीने वाले
सच की डगर पे चलने लगते हैं। गुरु की शिक्षा तो बंदे को नेकी से भरपूर करे। गुरु की शिक्षा सदा दिलों से बदी बुराई दूर करे। गुरु की शिक्षा से ही मन में प्यार का दरिया बहता है। नफरत निंदा वैर से बंदा दूर हमेशा रहता है। गुरु की शिक्षा से ही मन में आदर भाव भी आता है। औरों का निरादर बंदा करने से घबराता है। गुरु की शिक्षा तो सदा ही नम्रता सिखलाती है। गुरु की शिक्षा इस मन का मिथ्या मान मिटाती है। गुरु की शिक्षा पर जो चलता आनंद से भरपूर रहे। कहे हरदेव भय चिंता से कोसों कोसों दूर रहे। गुरु कहे सो कर्म कमाए, उसको गुरसिक कहते हैं। सतवचनी बनकर दिखलाए, उसको गुरसिक कहते हैं। गुरु मर्यादा सदा निभाए, उसको गुरसिक कहते हैं। गुरमत से बाहर ना जाए, उसको गुरसिक कहते हैं। रुतबा पाकर ना इतराए, उसको गुरसिक कहते हैं। मान बड़ाई में ना आए, उसको गुरसिक कहते हैं। सीखने का भाव बनाए, उसको गुरसिक कहते हैं। खुद को छोटा जो बतलाए, उसको गुरसिक कहते हैं। दास भावना को अपनाए, उसको गुरसिक कहते हैं। चरणों की धूली बन जाए, उसको गुरसिक कहते हैं। गुरु को जो अर्पण हो जाए, उसको गुरसिक कहते हैं। कई हरदेव जो प्रीत निभाए, उसको गुरसिक कहते हैं। गुरुमत का है वास जहां पर, सुख का वहां बसेरा है। वहां न कोई छीन झपट है, वहां न तेरा मेरा है। गुरुमत का है वास जहां पर, वहां गुरु की रहमत है। आनंद ही आनंद वही है, वहीं पे होती बरकत है। गुरुमत का है वास जहां पर, वहां प्यार ही प्यार है। सदा वहां पर एक दूजे का आदर है, सत्कार है। गुरुमत का है वास जहां पर, वहां न राग द्वेष है। कहे हरदेव वहां न दुख है और न कलह क्लेश है। कहने को तो जिसको देखो खुद को दास बताता है। दास भाव की मर्यादा को विरला कोई निभाता है। दास वही बन सकता है जो दिल का भोला भाला है। नतमस्तक सतवचनी रहता, वही दास मत वाला है। दास अगर बनना है तो फिर सब कुछ सहना होता है। दास अगर बनना है तो फिर हुक्म में रहना होता है। मन वचन और कर्म से जो भी अपना मान मिटाएगा, कहे हरदेव प्रभु का वो जन सदा दास कहलाएगा। मनसा वाचा कर्मणा, मन वचन कर्म से हम सदगुरु के बन जाएं। गुरु को आगे राखिए चलिए आज्ञा माही, कहे कबीर तिस जन को तीन लोक भय नहीं। गुरु की बात मानने से कल्याण होता है। गुरु की बात नहीं मानेंगे तो परेशानी है। संतों ने समझाया है गुरु के वचनों पर चलने से ही कल्याण होता है। गुरु आज्ञा माने नहीं, चले अटपटी चाल, कहे कबीर तिस जन को जहां जाए तहां काल। वचन गुरु का जो हम माने, गुरु की रत हो जाएगी।
गुरु का वचन मानना ही गुरु की पूजा है। सदगुरु हमें सिखाते हैं, और गुरुसिख जो होते हैं लाइफ टाइम सीखते हैं, क्योंकि ये ज्ञान अनंत है। हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहाँ ही सुने ही बहुविधि सब संता। सारे संत अपने अपने हिसाब से मत के अनुसार कथा में भाकू। संत शिरोमणि तुलसीदास जी ने समझाया कि मत के अनुसार, अपनी बुद्धि के अनुसार मैं प्रभु का यशोगान कर रहा हूं। यानी सीखना है, लाइफ टाइम सीखना है। सीखने की उम्र नहीं होती, जब जागे तब सवेरा, सीखते रहें। सबसे सीखे, एक बच्चे से भी सीखना है। पूरी कायनात सिखा रही है, पूरी कुदरत सिखा रही है। और सदगुरु हमें सिखाते हैं कि कण कण से शिक्षाएं लेते रहें। हर जगह सीखे, जर्रे जर्रे में खुदा है, कण कण में भगवान है, जर्रा जर्रा सिखाता है। जीवन भर तो गुरसिख केवल सीखता ही रहता है। सब कुछ मैंने सीख लिया है, ये ना गुरसिख कहता है। इल्म का हो या ताकत का, करता वो अभिमान नहीं। किंचित भर भी मन में अपने गुरसिख रखता मान नहीं। धारण करता है जीवन में जो भी गुरु सिखाता है। उस मार्ग पर गुरसिख चलता जिस पर गुरु चलाता है। दास भाव में सदा जो रहकर नम्रता अपनाएगा, कहे हरदेव सच्चा गुरसिख वह जन ही कहलाएगा। गुरुमुख के हृदय में रहता सदा प्रेम का वास है। हर रंग में हर हाल में उसका सतगुरु पर विश्वास है। छोटी छोटी बातों में वो खुद को ना उलझाता है, परमार्थिक कारज में वो हरदम हाथ बटाता है। सागर जैसा विशाल बनकर जीवन जीता जाता है। ऊंचा रुतबा पाकर भी न अभिमान में आता है। चेतन होकर चलता जग में समल समल पग धरता है। गुरुमुक्ता से गिर ना जाए इसी बात से डरता है। बालक वाली सहज अवस्था गुरुमुख ही अपनाता है। छल चतुराई खोट कपट से खुद को सदा बचाता है। भोलेपन में रहकर गुरुमुख भक्ति सुबह और शाम करे। कहे हरदेव हर सु हर पल सतगुरु को प्रणाम करे। जो गुरसिख होते हैं अपने गुरु की बात को मानते हैं, संतों का सत्कार करते हैं, रोज सत्संग करते हैं। संत भक्त सत्संग से प्यार करते हैं, संतों से प्यार करते हैं। जितना हम सत्संग करेंगे उतना ही हमारी लाइफ में विनम्रता आएगी। सत्संग को अगर हमने अपना लिया, सत्संग को जीना शुरू कर दिया, संतों की वाणी हमने जीवन में धारण कर लिया, तो हमारा जीवन बन जाता है। सत्संग की महिमा परंपार है। साध की संगत करने से ये मन निर्मल हो पाता है। सहज अवस्था प्राप्त होती, सुख दुख से उठ जाता है। कामी क्रोधी लालची जन भी सत्संग में जब आएगा, भक्ति में लग जाएगा, वो मुक्ति का पथ पाएगा। सत्संग आकर भी वचनों पर जिसका रहता ध्यान नहीं, अवगुणों से भरा रहेगा, बन सकता गुणवान नहीं। कहे हरदेव बिना माझी के मिलता कभी किनारा ना। सत्संग के बिन कभी किसी का होता पार उतारा ना।
सत्संग है वो ज्ञान सरोवर, इसमें जो नहाएगा संत वचन के हीरे मोती और जवाहर पाएगा। सत्संग गंगा में आकर जो गोते नित्य लगाएगा, निर्मल होगा, पावन होगा, मन की मैल गमाएगा। सत्संग वो बैकुंठ है जिसमें देव देवियां बसते हैं। आनंद ही आनंद, जहां बस सुख ही सुख बरसते हैं। सत का संग सदा करता जो सत्संगी कहलाता है, वै द्वेष से मुक्त होकर प्रेम रूप बन जाता है। संतों की संगत की जग में महिमा बड़ी निराली है। कहे हरदेव कि जिंदगी में गुण रस भरने वाली है। जो इंसान जगत में करता जैसी जैसी संगत है, उसके मन के ऊपर चढ़ती वैसी वैसी रंगत है। सज्जन का संग करने वाला सज्जन ही बन जाता है। दुर्जन का संग करने वाला दुर्मत को अपनाता है। कच्चों का संग करने वाला भटकेगा भटकाएगा। जो पक्कों का संग करेगा गुरुमत में ढल जाएगा। संत वचन को गांठ बांधकर जीवन में अपनाता जो, सीधे सीधे चलकर अपनी मंजिल को पा जाता वो। कहे हरदेव संत जनों की संगत बड़ी महान है। संतों का संग इस दुनिया में ईश्वर का वरदान है। राज न मांगा, ताज न मांगा, ना मांगा संसार है। प्रभु भगत ने प्रभु से मांगा, प्रभु कोई हर बार है। जिनकी नजरों में मोती के मन के धूल समान थे, सदा राम से राम को ही मांगते हनुमान थे। महलों वाली मीरा ने भी गिरधर को ही मांगा था। कुटिया वाली शबरी ने भी रघुवर को ही मांगा था। एक भगत प्रहलाद था जिसने राजा के घर जन्म लिया। मोह नहीं था धन वैभव का, एक हरि का ध्यान किया। भक्ति रस को चखने वाला और नरस अपनाता है। कहे हरदेव सिवा ईश्वर के कुछ न उसको भाता है। पक्के संतों का संग हम करें हमेशा, जो हमारे विश्वास को मजबूत करते हैं। क्योंकि इस दुनिया में भ्रम में डालने वाले बहुत सारे लोग मिलेंगे। कदम कदम पर मिलते रहते हैं, भ्रमों में उलझाते जो। नहीं वास्ता उनसे रखना, भक्ति से भटकाते जो। भक्ति करने से जो रोके, उनका त्याग जरूरी है। उनके साय से बचना है, उनसे रखनी दूरी है। गिरधर की प्रेमा भक्ति में मीराबाई चूर हुई। नहीं सुहाई भक्ति जिनको, उन सब से वो दूर हुई। भक्त प्रभु का भक्ति अपनी सदा संभाले रखता है। कहे हरदेव हर पल हर छिन भक्ति रसी चखता है। भक्ति के जैसा आनंद नहीं है। बिना नमक के जैसे होता व्यंजन फीका फीका है, बिन भक्ति के ऐसे होता जीवन फीका फीका है। जैसे कोई सुहागन शोभा पाती ना श्रृंगार बिना, ये मन सुना सुना जग में एक भक्ति के सार बिना। बल बुद्धि है, धन यौवन है, अच्छा कारोबार है, एक भक्ति के ना होने से सारा कुछ बेकार है। यह नरकाया उत्तम काया, श्रेष्ठ है अनमोल है। कहे हरदेव
बिना भक्ति के कुछ ना इसका मोल है। शुक्र किए जा तू मालिक का, शुक्राना ही भक्ति है। शिकवे गिले को लब पर अपने ना लाना ही भक्ति है। मन वचन और कर्म से हरि का हो जाना ही भक्ति है। प्रेम की धुन में और लगन में खो जाना ही भक्ति है। जीते जी ही गुरु के दर पर मर जाना ही भक्ति है। मैं मेरी का भाव मनों में ना आना ही भक्ति है। प्रभु रजा में राजी हरदम रह पाना ही भक्ति है। हंसते हंसते कटु वचन को सह पाना ही भक्ति है। गुरु के सुर में अपने सुर भी मिल जाएं तो भक्ति है। कहे हरदेव गुरु वचनों को अपनाएं तो भक्ति है। भक्ति की दौलत तो साधो हमने खुद कमानी है। खुद के ये काम आनी यह ना बांटी जानी है। अपना यदि संबंधी कोई भक्ति करने वाला है, उससे मिलेगा फल भक्ति का, हमें न मिलने वाला है। किसी के भोजन करने से न भूख हमारी मिटती है। किसी के पानी पीने से न प्यास हमारी बुझती है। भोजन तो करना ही होगा। भूख को अगर मिटाना है, पानी भी तो पीना होगा। प्यास को अगर बुझाना है, खुद भक्ति जो कर पाएंगे तभी बेड़ा पार है। कहे हरदेव कि अपनी भक्ति से अपना उद्धार है। स्वांताय सुखाय रघुनाथ गाथा। गोस्वामी तुलसीदास जी ने समझाया श्री रामचरितमानस में। भक्ति स्वतंत्र सकल सुख खानी, बिनु सत्संग न पावई प्राणी। यानी स्वांताय सुखाय रघुनाथ गाथा। हम सत्संग जाते हैं खुद के लिए, सेवा करते हैं खुद के लिए, सुमिरन करते हैं खुद के लिए, क्योंकि ये रिश्ता है भगवान के साथ। प्रभु प्रेम है और भक्त हमेशा भगवान में खोए रहते हैं, भगवान में विलीन हो जाते हैं जीते जी। जैसे बूंद सागर में मिल जाती है तो बूंद का अस्तित्व वजूद मिट जाता है, वो बूंद भी सागर बन जाती है। इसी तरह ब्रह्मज्ञानी का सकल आकार, ब्रह्मज्ञानी आप निरंकार। सांसों की पूंजी ईश्वर को अर्पित जो हो पाएगी, यूं ही ना बेकार होगी, मूल्यवान हो जाएगी। गुरु सेवा में लग जाए तो धन की होती कीमत है। नीवा गर हो जाता है तो मन की होती कीमत है। गुरु के आगे झुक जाए तो सर की होती कीमत है। संत अगर आते जाते तो घर की होती कीमत है। दर्शन के अभिलाषी हैं तो नैनों की भी कीमत है। कर्मों में ढल जाते हैं तो वचनों की भी कीमत है। कहे हरदेव कि गुरु की बनकर जिंदगी अनमोल बने, है अगर बेगर्ज तो फिर बंदगी अनमोल बने। मर्यादा में रहकर संतों भक्ति करते जाना है। हर पल हर छिन्न जिंदगी का नित्य आनंद उठाना है। मर्यादा में नदी जो बहती शीतल जल पिलाती है, मर्यादा को तोड़ती जब बाढ़ वही बन जाती है। मर्यादा में रहे समुंदर तो कायम आबादी है। मर्यादा को तोड़ दे तो फिर होती बर्बादी है। मर्यादा जो तोड़े बंदा दुख देता दुख पाता है। कहे हरदेव
कि मर्यादा में रहने से ही सुख आता है। दाता के कारण दाते हैं, भक्तों ने ये जाना है। इसीलिए दातों से उत्तम दाता को ही माना है। भक्तों ने दाता के बदले लिया नहीं, संसार है। दाता से दातार को ही मांगा बारंबार है। दाता जो भी दे रहा है, भक्त उसे स्वीकार करें। पल्ले में कम या ज्यादा, शुक्र शुक्र हर बार करें। कुछ भी पाना रहा न बाकी, दाता जिसने पा लिया। कहे हरदेव, भक्तों ने इस भाव से खुद को युक्त किया। राज्य नहीं तो राजा कैसा, धन के बिन धनवान कहां, बिन विद्या विद्वान कहां है, बल के बिन बलवान कहां। धार बिना तलवार है कैसी, बिन तलवार म्यान कहां। छत बिना मकान कहां है, बिना नमक पकवान कहां। बिना फलों के पेड़ कहां है, रस के बिन है फल कैसा। ना चमके तो बिजली कैसी, बरसे बिन बादल कैसा। जल के बिन सरिता है कैसी, खुशबू बिन उपवन कैसा। कहे हरदेव कि इस मानव का भक्ति बिन जीवन कैसा। धरा प्यार से, गगन प्यार से, प्यार से कुल संसार है। प्यार चाहिए हर किसी को, प्यार जीवन का सार है। प्यारी सच्ची दौलत है, ये प्यार बड़ी ही बरकत है। आदमी की इस दुनिया में प्यार से होती कीमत है। प्यार है पूजा, प्यार इबादत, प्यार खुदा की नेमत है। यही प्यार तो गुरु पीर की दुनिया को नसीहत है। प्यार बिना तो आदमी ये एक बेजान सा पुतला है। मिल जाए जो प्यार गुरु का, हर रंग उजला उजला है। गुरु ज्ञान से वैर मिटेगा, दिलों में प्यारी आएगा। कहे हरदेव, इसी प्यार से जग सारा सुख पाएगा। आत्मभाव से देख रहा जो, उसको सबसे प्यार है। उसके लिए तो सारी दुनिया अपना ही परिवार है। जात पात का या मजहब का प्यार नहीं मोहताज है। किसी भी दिल में गूंज उठेगा, प्यार तो ऐसा साज है। फूलों से भी, खारों से भी, अपने से बेगाने से, प्यार सदा ही करते जाना हमने सकल जमाने से। नफरत खुद ही मिट जाएगी, प्यार अगर बढ़ जाएगा। कहे हरदेव, गुरु ज्ञान से दुनिया में सुख आएगा। गुरु पीर की मान रहे सब, गुरु पीर की माने ना। को और की में जो अंतर है, ये कोई भी जाने ना। उनको मानने वाले केवल गुण ही उनके गाते हैं। पूजा घर में जाकर अपना माथा टेक के आते हैं। उनकी मानने वाले उनकी शिक्षा को अपनाते हैं। राह पर उनकी चलकर अपना जीवन सफल बनाते हैं। उनको माना, बात न मानी, कैसा है सत्कार ये। बंदगी ये कौन सी है, और एक ऐसा प्यार ये। गुरु पीर की मानेंगे तो भक्ति होती पूरी है। कहे हरदेव, न मान सके तो रह जाती अधूरी है। कोई बांस का तीर बना के किसी को घायल करता है, और कोई बांसुरी बना के बांस में सुर को भरता है। बंसी की धुन मधुर सुरीली, मन सबका मोह लेती है। सुनने वाले हर प्राणी को आनंद से भर देती है। वस्तु का उपयोग अगर हम सही सही कर पाते हैं,
खुद को भी तो लाभ मिलता, सारे लाभ उठाते हैं। विवेक वाला जन राहों में सोच समझ पग धरता है। कई हरदेव जो भी करता अच्छा अच्छा करता है। गुरु पीर अवतार सभी ने प्यार का ही संदेश दिया। उजड़ रही इस मानवता को जब आए आबाद किया। गुरु पीर ने इंसानों को इंसानों के संग जोड़ा। जाति मजहब बोली भाषा के हर बंधन को तोड़ा। गुरु पीर ने नहीं सिखाया इंसान को नफरत करना। दीन धर्म का नाम लेकर आपस में लड़ना मरना। गुरु पीर की शिक्षा को अगर जीवन में अपनाएंगे, दरअसल उनके तभी हम अनुयायी कहलाएंगे। गुरु पीर को माना लेकिन ना माना उनका फरमान। कहे हरदेव ये श्रद्धा कैसी और ये कैसा है सम्मान। अपना अपना अंतर्यामी जग में हर इंसान है। अपनी नेकी और बदी से कौन भला अनजान है। कब औरों को लाभ दिया है, कहां क्या नुकसान है। अपने भले बुरे कर्मों की सबको ही पहचान है। क्या क्या खुद से हुई है गलती, हर बंदा ये जान रहा है। अलग यह बात कि अपनी गलती को ना मान रहा। पहले गलत किया है तो अब सही रास्ता तू अपना। अपनी भूल सुधार ओ बंदे, तू जीवन को सफल बना। सबका अंतर्यामी है ये, अंग संग जो निरंकार है। कहे हरदेव इसी का दिल में भय रखना हर बार है। जीवन के ही दो किनारे, एक जन्म है एक मरण। जो जन्मा है वो मरता है, धन बनता है या निर्धन। जन्म मरण के बीच का जीवन निर्मल धारा बन जाए। आप बने शीतल औरों को शीतलता ही दे पाए। जन्म मरण के बीच का जीवन प्रीत प्यार का सागर हो। मानवता की आन की खातिर पल पल ही निछावर हो। जन्म मरण के बीच का जीवन सबको ही सुखकारी हो। लगा हुआ परमार्थ में हो, जन जन का हितकारी हो। जन्म मरण के बीच का जीवन जग में एक मिसाल बने। सूरज जैसा चमके दमके अंबर सा विशाल बने। जन्म मरण के बीच का जीवन मुक्ति का हकदार बने। भक्ति से भरपूर हो इसका, भक्ति ही श्रृंगार बने। जन्म मरण के बीच का जीवन श्रेष्ठ है अनमोल है। कहे हरदेव कि गुरु ज्ञान से पड़ता इसका मोल है। ऐ जीवन को जीने वाले, जीवन क्या है जान ले। जीवन को जीवन बना ले, ईश्वर को पहचान ले। जीवन उसको कहते हैं जो बीत रहा है प्यार में। गुरु की मति को अपनाकर जो लगा है स्वयं सुधार में। जीवन उसको कहते हैं जो काम किसी के आता है। प्रेम दया से भरा हुआ है, सबको गले लगाता है। जीवन वो है जो धरती के लिए सदा वरदान बने। जीवन वो जीवन नहीं जो जग में बोझ समान बने। जीवन जीने का सलीका अगर तुझे ना आएगा, चलता है फिरता है लेकिन जिंदा ना कहलाएगा। ज्ञान पाके भक्ति का जो नित्य आनंद उठाता है। कहे हरदेव उसी का जीवन सफल सदा कहलाता है।
जो लेटा जमीन पर वो कैसे गिर पाएगा। ऊंचाई पर जो बैठा है मुमकिन है गिर जाएगा। वो कैसे गिर सकता है जो नम्रता अपनाएगा। निश्चित है उसका गिरना जो खुद को बड़ा बताएगा। रावण जैसे अभिमानी के हिस्से गिरना आया था। प्रभु भक्ति को दास भाव से हनुमान ने पाया था। बड़े बड़े अभिमानी गिरते, भक्त कभी ना गिरता है। कहे हरदेव, उजले मुख से जग में भक्त विचरता है। संतों का फरमान यही है, कर्म से मुंह को मोड़ो ना। मानव का हर धर्म निभाओ, फर से नाता तोड़ो ना। फौज का सिपाही कोई भाग वहां से जाता है, उसको तो सम्मान न मिलता, वो कायर कहलाता है। जंग के मैदान में हिस्सा शूरमा ही लेता है। बहादुरी का तगमा मिलता, जग शाबाशी देता है। कर्म किए जा, कर्म सभी से इस जग में महान है। कहे हरदेव, भक्ति में भी कर्म सदा प्रधान है। विशेष को तो कहने वाला विशेष ना बन पाता है। विशेषता जो प्रभु को देता, विशेष वो हो जाता है। विशेष वो है जिस बंदे में तनिक नहीं अभिमान है। विशेष वो है त्यागा जिसने मन का मिथ्या मान है। विशेष वो है कभी न जिसका डोलता विश्वास है। विशेष वो है हर पल जिसको मालिक का एहसास है। विशेष वो है गुरमत के सांचे में ढल जाता है। कहे हरदेव, गुरु भक्ति का जीवन जो अपनाता है। सम करके जो देख रही है वो दृष्टि है संतों की। पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण कुल सृष्टि है संतों की। इनकी दृष्टि नर नारी में परमेश्वर को देख रही। इनकी दृष्टि सारे जग में जगदीश्वर को देख रही। संत जनों की दृष्टि में तो खरा न कोई खोटा है। ऊंच नहीं है, नीच नहीं, बड़ा न कोई छोटा है। दृष्टि ना मजहब की होती, संत जनों के पास है। एक नूर की उपज सारी, इनको ये एहसास है। समदृष्टि से सदा विचरते ज्ञानी जन संसार में। कहे हरदेव कि प्यार बढ़ाते लग जाते उपकार में। संत हमेशा इस दुनिया में सही मार्ग अपनाता है। काम भलाई क्या करके भी खुद को सदा छुपाता है। संत जग का दाता, सबको खुशियों से है भर देता। करीब आता जो जन उसके, दुख सारे ही हर लेता। हरा भरा हो या सूखा हो, गाय तो चारा खाती है। जीते जी भी दूध लुटाती, मर कर काम आती है। हरि के सच्चे संत मधुरता दुनिया में फैलाते हैं। कई हरदेव हर किसी को ठंडक ही पहुंचाते हैं। संत जनों ने इस दुनिया में भला सभी का किया सदा। औरों की खातिर जीवन को संतों ने है जिया सदा। नदियां अपना जल ना पीती, पेड़ ना अपना फल खाते। संत धरा पर जब जब आते, औरों की खातिर आते। सबके लिए बरसता बादल, वो सबका हितकारी है। संतों का स्वभाव सदा से ऐसा ही उपकारी है। संत जनों ने करते जाना हर पल सिर्फ भलाई है। कहे हरदेव, संत नहीं वो करता जो बुराई है। संत वचन को मन से सुनना, कर्म से सदा सुनाना है। फूलों की मानिंद महकना,
औरों को महकाना है। कानों से तो सुना मगर न मन से जो सुन पाता है, उसका सुनना या ना सुनना एक जैसा हो जाता है। वचन को मन से सुनने वाला धारण कुछ कर पाएगा, संतों वाले गुणों से वो भी निश्चित ही भर जाएगा। रचना से बोले ना बोले, कर्म जिसका बोलता है, कहे हरदेव सभी पर होता असर जहां में उसका है। संत जनों का, भक्त जनों का युग युग से फरमान है, बोल कर्म में ढल जाएं तो हो सकता कल्याण है। मोल तो वैसे उनका भी है, बोल रहे जो बोल हैं। कर्म जुड़े गर बोल के संग तो बन जाते अनमोल हैं। अपने बोलों का जो जग में नक्शा भगत बनाते हैं, उस नक्शे में रंग अमल का हरदम भरते जाते हैं। मन वचन और कर्म से एक होकर के दिखलाना है। कहे हरदेव सदगुरु की रहमत को नित पाना है। ज्ञान कर्म में ढल जाए तो जीवन का श्रृंगार बने। संत जनों की इस दुनिया में चाल निराली होती है, आग को भाने वाली, मन को मोहने वाली होती है। प्यार से और नम्रता से रहते हैं भरपूर सदा, निंदा वैर और नफरत से रखते खुद को दूर सदा। किसी के अवगुण कभी न देखें, गुण को ही अपनाते हैं। छोटा अपने आप को कहते, सबको बड़ा बताते हैं। मधुर वचन ही लब पर हरदम संत जनों के रहता है। दया धर्म का मन से इनके नित्य नित्य दरिया बहता है। मिलवर्तन का भाव उठाए जग में सदा विचरते हैं। हर किसी से दुनिया में सद्व्यवहार ही करते हैं उपकार, सदा ये परोपकारी होते हैं। कहे हरदेव संत सदा ही जनहितकारी होते हैं। संत जनों के मन में होती सबके भले की भावना, संत सदा करते रहते हैं सबके लिए शुभकामना। संत कभी न आंसू देते, आंसू पोंछा करते हैं। नहीं किसी को पीड़ा देते, पीड़ सभी की हरते हैं। संत हमेशा प्रेम दया का भाव रखा करते मन में। सुख का अमृत घोला करते दूसरों के जीवन में। संत जनों ने दूसरों में शक्ति का संचार किया, औरों के जख्मों पर मरहम बन करके उपचार किया। औरों की खातिर जीते हैं, काम सभी के आते हैं। कहे हरदेव कि संत हमेशा सबको गले लगाते हैं। जो स्वयं को ही सुधारे, सच्चा वही सुधारक है। कर्म जिसका बोलता है, सफल वही प्रचारक है। हर पल हर क्षण जिस बंदे ने खुद को ही समझाया है, सदा उसी बंदे के वचनों में असर आ पाया है। सचेत रहने वाला जन ही संभल संभल कर चलता है, काजल की इस कोठरी से बच के साफ निकलता है। पाक साफ है दामन जिसका, जो बंदा बेदाग है। इस दुनिया में दूसरों के धो सकता वो दाग है। उसके लिए है सब कुछ अच्छा, खुद अच्छा बन जाता जो। कहे हरदेव गुरु की शिक्षा जीवन में अपनाता जो। सुंदर जीवन जीने वाला करता बस कल्याण है। भूल कर भी नहीं किसी का वो करता नुकसान है। सुंदर जीवन जीने वाला जो होता इंसान है, सारी वसुधा के लिए वो बन जाता वरदान है। सुंदर जीवन जीने वाला बांट रहा सुंदरता है। जो जो भी करता है वो बस सुंदर सुंदर करता है।
कहे हरदेव, संतमति को जो मानव है अपनाता, इस दुनिया में जीवन सुंदर वो मानव है जी पाता। हर घटना में संत जनों ने ढूंढा है अच्छाई को, निर्भय होकर बढ़े आगे फैलाया सच्चाई को। हर पल हर चिन्ह आसरा ये लेते हैं दातार का, संत न छोड़ा करते जग में काम कभी उपकार का। जो भी होता अच्छा होता, संतों के विश्वास है, इसीलिए तो मन संतों का होता नहीं उदास है। प्रभु रजा में राजी रहकर जीवन जीते जाते हैं, कहे हरदेव संत हमेशा अपनी प्रीत निभाते हैं। गुरु वचन का पालन करना ही जीवन श्रृंगार है, सद्गुणों को धारण करना ही जीवन श्रृंगार है। अहंकार में चूर होना जीवन का श्रृंगार नहीं, भक्ति पथ से दूर होना जीवन का श्रृंगार नहीं। सोना चांदी धन और दौलत से ना शोभा बनती है, रूप जवानी तन की ताकत से ना शोभा बनती है। नम्रता से प्यार से ही शोभा बनती जीवन की, सेवा से सत्कार से ही शोभा बनती जीवन की। सत से जुड़कर संतमति को जो जन भी अपनाता है, कई हरदेव जहां भी जाता वह जन शोभा पाता है। अपने आप को जो दुनिया में सबसे बुरा बताता है, दरअसल ऐसा जन सबसे ही अच्छा कहलाता है। खुद में अवगुण देखने वाला ही होता गुणवान है, खुद को जो छोटा कहता है बड़ा वही इंसान है। अपने आप को हर पल हर क्षण जो कहता अनजान है, वो पंडित है वो ज्ञानी है वो सबसे विद्वान है। नेक सभी को कहने वाला नेकी से भरपूर है, नेक राह पे चलता है वो सदा बदी से दूर है। जो इस रब से जुड़ जाता है नेकी सबको कहता है, कई हरदेव सदा जन जन का दास बनकर रहता है। ज्ञानी होने का भी मन में ना है अभिमान कभी, जहां रहे अभिमान वहां पर ठहर न पाता ज्ञान कभी। आग जलाती हर शय को इसका काम जलाना है, ज्ञानी हो चाहे अज्ञानी अहम ने मार गिराना है। रावण भी ज्ञानी था लेकिन ले डूबा अभिमान उसे, आखिर बचा ना पाया उसके मन का मिथ्या मान उसे। दास भावना को अपना ले क्यों करता अभिमान तू, कहे हरदेव कि नम्रता से कर अपना कल्याण तू। गुण सब में ही होते हैं बस देखने वाली नजर बना, गुण इकट्ठे करने की अब तू आदत ए बशर बना। अवगुण पर ही नजर है तेरी, गुण को ना अपनाता है, क्यों तू बंदे मोती तज के कंकर चुनता जाता है। बुरा यदि बतलाना है तो खुद को ही बतलाना है, भूल कर भी किसी के अवगुण गिनना ना गिनवाना है। लेने वाले तो दुनिया में सांपों से गुण लेते हैं, उनके ही जहर से आगे दवा बनाकर देते हैं। अवगुण को अनदेखा करके गुण को जो अपनाएगा, कहे हरदेव निश्चित है तो खुद गुण से भर जाएगा। सबके सुख का अपने मन में जो भी भाव बनाएगा, सच मानो निश्चित ही वजन खुद सुख से भर जाएगा। भला सोचते जो औरों का खुद अच्छे बन जाते हैं, सच्चाई के साथ रहें तो खुद सच्चे बन जाते हैं। सब कुछ पीछे रह जाता है नेकी ही संग जाती है, मालिक की दरगाह में जाकर नेकी काम आती है। कभी किसी का बुरा सोचना सबसे बुरी बुराई है, कहे हरदेव भला कर सबका इसमें तेरी भलाई है। निंदा का रस बड़ा बुरा है, तो निंदा से डर बंदे, खुद अवगुण से भर जाएगा
तो निंदा मत कर बंदे। निंदा और चुगली की बातों से जो सस्ती महफिल है, तू क्यों आदत के वश बंदे उस महफिल में शामिल है। ना सुनी ना करनी निंदा, संतों का फरमान है ये। निंदा से मन मैला होगा, अपना ही नुकसान है ये। मीठा एक जहर है निंदा, क्यों इसको अपनाता है। जहर तो आखिर जहर एक दिन अपना असर दिखाता है। कहे हरदेव, यदि निंदा से बाज नहीं तू आएगा, निंदक भी कहलाएगा और भक्ति से भी जाएगा। लालच करना ठीक नहीं है, तू लालच ना कर बंदे। गलत रास्ता है इस पर पग ना अपना धर बंदे। दौलत के लालच में एक दिन गुनहगार हो जाएगा। जहां न जाना था तुझको, उस ओर ही कदम बढ़ाएगा। लालच के कारण ही गुरमुख से बेमुख बन जाएगा। सच्चाई को छोड़ के बंदे सदा झूठ अपनाएगा। जो इंसान है लोभी वो फिर कहीं का न रह पाता है। राम नहीं मिल पाता उसको, माया से भी जाता है। लालच में जो घिरा है, उससे भक्ति ना हो पाती है। मन की मति पर चलता है वो, उसे न गुरमत भाती है। लालची करना है तो मन प्रभु भक्ति का लालच कर। कहे हरदेव, जो गुरु को भाए उस युक्ति का लालच कर। क्रोध अगन में जो जलता है, वो नुकसान उठाता है। जीवन भर की पूंजी साधो, पल में सभी गंवाता है। क्रोध अकल को खा जाता है, तन का खून जलाता है। क्रोध हमेशा बलवानों को बल से हीन बनाता है। क्रोधी जन का सकल जगत में बना न कोई मीत है। अगन क्रोध की है जिस दिल में, वहां न कोई प्रीत है। क्रोध में बुद्धि काम न करती, विवेक ना रह पाता है। क्रोध किसी को सुख न देता, केवल दुख पहुंचाता है। क्रोध पर तू क्रोध कर, ईश्वर में चित्त लगाए जा। कहे हरदेव, सहनशील बन के क्रोध को तू मिटाए जा। अय बंदे तू परम पिता से मन का नाता जोड़े रख। दुनिया की झूठी बातों से मुख अपना तू मोड़े रख। पानी का संग छूट गया तो तन मैला हो जाता है। हरि से नाता टूट गया तो मन मैला हो जाता है। निर्मल सत्ता निरंकार से जुड़कर आती निर्मलता। सुंदरता पावनता आती, मन में आती उज्जवलता। कहे हरदेव, ज्ञान की निर्मल धारा में नहा ले तू। जीवन की मैली कुचैली चादर को चमका ले तू। सब्र का फल मीठा होता है, सब्र किए जा बंदे तू। आश्रय पर निरंकार सदा जिए जा बंदे तू। अंग संग तेरे निरंकार है, ध्यान इसी का धरता जा। फिक्र ये तेरी आप करेगा, जिक्र इसी का करता जा। निरंकार ने रखा है जैसा, वैसा रह के शुक्र मना। जो होगा अच्छा ही होगा, ऐसा मन में भाव बना। पूरे सतगुरु पर जो तेरा एतबार टिक जाएगा, भय चिंता से मुक्ति पाकर सब्र में तू रह पाएगा। तप और त्याग से जीने वाला दुनिया में यश पाता है। कहे हरदेव, हरि को वचन भाता है सुहाता है। अय मन रख, विश्वास प्रभु पर नित्य आनंद उठाएगा। पक्का है विश्वास तेरा तो दुख भी सुख बन जाएगा। लहरें खाएंगी हिचकोले, नैया डगमगाएगी। है अगर विश्वास का चप्पू, नैया डूब न पाएगी। विश्वासी जन का ही होता भव से पार उतारा है। विश्वासी जन को ही मिलता इसे सदा किनारा है। दुनिया का एतबार करेगा, पग पग ठोकर खाएगा। ईश्वर पर विश्वास रखेगा, मंजिल अपनी पाएगा। भक्तों के विश्वास की दाता रखता आया लाज है। दीन दयालु ने भक्तों का सदा संवारा काज है। कभी तेरा विश्वास न टूटे, दुख आए या सुख आए। कहे हरदेव,
डोल न जाना चाहे कुछ भी हो जाए। तंग दिली से क्या जीता है, विशालता को तू अपना। सोच को अपनी विशाल कर तो दिल को बड़ा विशाल बना। तंग दिली से नफरत आती, प्यार नहीं आ पाता है। बंदे को बंदा दुनिया में फूटी आंख न पाता है। विशालता है जहां वहां पर ना मजहब ना जात है। विशालता से ऊंच नीच की छोटी लगती बात है। विशालता है जिसमें उसका अपना कुल संसार है। सकल जगत को मान रहा वो अपना ही परिवार है। विशाल प्रभु से मिलकर ही विशालता आ पाएगी। कहे हरदेव कि और जतन से तंग दिली ना जाएगी। जिनको क्षमा किया सदगुरु ने, वो भी सबको क्षमा करें। जिन पर बरसी दया गुरु की, वो भी सब पर दया करें। जिससे गलती नहीं हुई हो, कौन सा वो इंसान है। क्षमा उसे मिल जाती है जो गलती को लेता मान है। दान क्षमा का मिल जाने पर सही रास्ता अपनाएं। क्षमा अगर मिल जाए तो फिर गलती को ना दोहराएं। दंडित करना क्या मुश्किल है, काम बड़ा आसान है। कहे हरदेव, क्षमा जो करता बंदा वही महान है। अच्छे अच्छे इंसानों से ये दुनिया भर जाएगी। सुख सुख बरसेगा, हर सुख खुशहाली ही छाएगी। शिक्षक घर इंसान है अच्छा, सही दिशा ले जाएगा। कभी नहीं वो पथ से अपने भटकेगा भटकाएगा। वकील घर इंसान है अच्छा, सच का साथ निभाएगा। निस्वार्थ के कारण वो न संग झूठ के जाएगा। डॉक्टर घर इंसान है अच्छा, तो जीवन का रक्षक है। दया धर्म को छोड़ के वो ना बनता जीवन भक्षक है। अच्छे इंसानों से अच्छा बनता ये संसार है। अच्छे इंसान की जरूरत दुनिया को हर बार है। संतमति को धारण करके सब अच्छे बन जाएंगे। कई हरदेव, जुड़ेंगे सच से सब सच्चे बन जाएंगे। ऊंचाई पर चढ़ने वाला जन झुक करके चलता है। जो नीचे उतरता है वो अकड़ा अकड़ा लगता है। अकड़ के चलने से ना संवरती जीवन की कहानी है। अहंकार से लाभ न मिलता, केवल होती हानि है। अकड़ के क्यों चलता है बंदे, झुकने में ही शान है। कदम सफलता चूमे उसके, झुकता जो इंसान है। पहले खुद झुकना पड़ता है, औरों को झुकाना जो। कहे हरदेव, तो नम्र हो जा, रुतबा बड़ा बनाना जो। सात संगत जी, प्यार से बोलिए धन निरंकार जी